मन नहीं लग रहा है, किसी को तंग करना है, पर किसको तंग करे? बाबूराव को तंग करते हैं। जानी, हम राजकुमार बोल रहे हैं, क्या हमारी बातें देवी प्रसाद से हो सकती हैं? कौन दैवी प्रसाद? ये दैवी प्रसाद का घर? अरे बाबा, हम जो हैं बिहार से लालू प्रसाद यादव बोल रहे हैं। क्या हमारा बात दैवी प्रसाद से हो सकता है? देवा, दैवी का प्रसाद मंदिर में मिलता है, गराज में नहीं। क्या? ये स्टार गराज है। मैं गराज का ओनर बाबूराव आपटे बोल रहा हूँ। दैवी प्रसाद का घर नहीं है। बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। अब मैं बिहार के सुपरस्टार आनंद मोहन की आवाज में बाबूराव को तंग करूंगा। भोजपुरी सुपरस्टार आनंद मोहन। हेलो हेलो, अरे हम आनंद मोहन बोल रहे हैं। अरे बाप रे बाप, ओहो, हम आनंद मोहन बोल रहे हैं बिहार से। क्या हमारी बात देवी प्रसाद से हो सकती है? अभी 10 मिनट पहले ही चल बसे, आपको कुछ बोलना था? हाँ, उसके लड़की का शादी कराना था अपने बेटा के साथ में, इसीलिए फोन किए। फिर करूँगा, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। अब मैं शक्ति कपूर के बारे में बात करूँगा। ललिता, पुष्पा, प्रबलता, मैं नंदू सबका बंधु, मैं शक्ति कपूर बोल रहा हूँ। क्या मेरी बात देवी प्रसाद से हो सकती है? कूतरे साला देख के नंबर डाल कर। हाँ, उसके लड़की का शादी कराना था अपने बेटा के साथ में, इसीलिए फोन किए। फिर करूँगा, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। अब मैं शक्ति कपूर के बारे में बात करूँगा। ललिता, पुष्पा, प्रबलता, मैं नंदू सबका बंधु, मैं शक्ति कपूर बोल रहा हूँ। क्या मेरी बात देवी प्रसाद से हो सकती है? कूतरे साला देख के नंबर डाल कर।